अरे पाजी पिछली बार यार ये पागल है, ये तेरी नानी पागल है कपिल, पागल है ये औरत। अबे पागल है ये। क्या हो क्या भाजी? क्या पागल है कर रहे, क्या पागलपन की मैंने? अरे एक नंबर का बढ़िया ले ये, अच्छा खासा रात को बिस्तर पे सुलाई थी, सुबह उठ के देखती तो पंखे पे उल्टा लटका हुआ है। अजीब आदमी है ये तो खराटे भी कराटे की तरह रहता। रात भर सोने नहीं दिया, ये देखिए मेरे आंखें काले हो गई। भगवान, ये मैं सच्ची कह रहा हूँ, ये अंधी थी तभी ठीक थी। अंधी थी तो ठीक थी, कम से कम सो ना सोई की बराबर था। कसम से मानूंगा, नानी का नाना बना दूंगा तेरा मैं। बस दूसरों के धंधे पे नजर है तेरी। तो और कैसे अपना धंधा कैसे चलेगा? करता है साल में एक अच्छा धंधा मिला वो भी बंद कराना चाहता है। चल तुझसे बात करना बेकार है। कौन बात करेगा तुझसे? अरे पाजी छोड़ो, पागल है। अक्षय पाजी के लिए जोरदार तालियां यार, हमारी सोसाइटी में रुके हुए। पता पागल है औरत, पागल ही है पाजी। एक कपिल कहाँ सुना दे यार। रात को खाने के बाद मैंने पूछा था कुछ मीठा मिलेगा तो बोला इंजेक्शन ले लो। सोचता हूँ आप लोगों का मैं नाश्ते का ऑर्डर ले लेता हूँ। डॉक्टर साहब, डॉक्टरों के नाश्ते का ऑर्डर लेते हैं आप? अरे सुबह को इंजेक्शन लगवाने तो आता नहीं, मैंने कहा फिर नाश्ता ही का ऑर्डर ले लो, टाइम क्यों वेस्ट करना। बताइए क्या लेंगे ब्रेकफास्ट में, गीली इडली के सूखी इडली? क्या मांगता है? गीली इडली कौन सी होती है? देखिए है तो सूखी इडली, पर मेरे से ना सिंक में गिर गई थी तो फिर वो गीली होगी। मैंने कहा इसको गीली करके बेच दो, वेस्ट क्यों करने। अच्छा आप क्या लेंगे ब्रेकफास्ट में जरा बताइए। सूखी इडली। सूखी इडली, सूखी इडली। आमलेट चाहिए किसी को? ऑमलेट भी एक दे दो अक्षय पाजी के लिए। आमलेट लेकिन 1.5 घंटा लगेगा आने में। 1.5 घंटा क्यों? बन तो 5 मिनट में जाता है, वो मुर्गा देता नहीं, छीलना पड़ता है उससे। मुर्गा भी देता है यहाँ पर? देती मुर्गी है, पोजेशन मुर्गी कर रहता है। मत झुक और रोके यार डॉक्टर। एक मिनट, वो याद करके आए। मत याद नहीं करके आए हैं इसीलिए बोल रहे हैं। याद नहीं करके आए मतलब proof, वो तुम proof सच दो। आपको पता है, बनाते हैं वो खुद। हाँ, मैं अब पता चल चुका है नीचे कुछ भी नहीं होता, मैं अपने शर्त वापस लेता हूँ। वो खुद बनाते हैं और चेक करके गए हैं वो, देखे गए ना। मत झुक मत हार, हालात के आगे है दोस्त। अगर कांटे हैं यहाँ तो आगे खिला हुआ गुल होगा। देख के ये दोस्ती ये मस्ती, मैं कहता हूँ यहाँ तो हाउसफुल है, वहां भी हाउसफुल होगा। चलो नाश्ते में शेयर तो ले लिया आपने, ठीक है। फिर मैं काम करता हूँ, मैं चलता हूँ। व्हाट ए मीन होस्ट। ये मीन का मतलब क्या हुआ? मीन मेरी राशि। जैसा कि मैंने आप सबसे प्रॉमिस किया था कि हाउसफुल 3 से और भी स्टार्स जो हैं आज यहाँ पे आएंगे। सो सबसे पहले मैं आप सबकी जोरदार तालियों के बीच इनवाइट करना चाहता हूँ द वेरी हैंडसम मिस्टर जैकी श्रॉफ। सत श्री अकाल महाराज, सत श्री अकाल। की हाल चाल है? हाउ आर यू सर? गुड टू हैव यू। गुड टू हैव यू। जैकी दादा के लिए जोरदार तालियां। आप इधर आइए, इधर आइए जैकी दादा। पेड़े पेड़े नहीं ठीक, जगह दे यहाँ आप जगदा आप यहाँ जाओ। या अब यहाँ आ जाओ, अब यहाँ जैकी दादा। अरे इधर आओ दादा। दादा दुबई बाहर दुबई दादा अरे दादा आप यहाँ पे आ जाओ। वो टांग उठा के चलो भाई, दादा को पूछो कुछ क्वेश्चन। दादा सबसे पहले आपको करोड़ करोड़ मुबारकबाद। टाइगर बॉक्स ऑफिस पे पूरा छा रहा है और बड़ी ग्रैंड ओपनिंग मिली है। थैंक यू दादा, लड्डू मेरा गिरने वाला था। थैंक यू दादा। थैंक यू।
थैंक यू भाजी। उनको ना टेस्टी नहीं लगा था तो बहाने से मेरे मुंह में डाल दिया फिर। क्या स्टाइल है यार, एक बार तालियां बनती हैं दोबारा। जैकी दादा, जब टाइगर छोटा था आप इतनी ब्लॉकबस्टर फिल्में दे रहे थे, जाहिर सी बात है आपसे पॉकेट मनी लेता ही होगा। अभी वो कमा रहा है तो आप लेते हैं कमीशन थोड़ा? कमीशन ले ली, हिस्सा? पेड़े जा रहे थे मुंह में। बोलने को नहीं हुआ, सॉरी। वो उतर नहीं रहा था, मस्त बनाए ले जो भी बनाए। क्या बोल रहा था बिड़ू? नहीं, मैंने ऐसा कहा कि टाइगर नहीं आप... नहीं नहीं, कमीशन नहीं रे बाबा, मैं कहाँ कमीशन, वो स्माइल किया वही मेरा कमीशन। अरे क्या बात। आपको पता है जैकी दादा 80s में आए फिल्म इंडस्ट्री में, अक्षय पाजी 90s में आए। पाजी मैंने एक चीज नोटिस की, अक्षय पाजी आपने भी किया होगा, ये आजकल जितने भी हीरो आ रहे हैं किसी की छाती में बाल ही नहीं होते, ऐसा कोई क्यों? मतलब हेलो है? है यू हैव अ स्लॉट? आई हैव लॉट। मेरी जो माँ है उन्होंने मुझे हमेशा ये सिखाया कि She says to my sister, never trust a man who doesn't have hair on his chest. ये 4 बाल है, 4 बाल है। सिर्फ 4% ट्रस्ट करना। भरोसे के लिए 4 बाल भी काफी है। ऐसा थोड़ी कि जंगल लेके घूमूं मैं। दादा आपको पता है थोड़े दिन पहले टाइगर यहाँ पे आया था, तो वहां यहाँ पे किसी लड़की ने उनसे सवाल पूछा कि आपने कभी या आपको किसी लड़की ने प्रपोज किया, तो मैं आपको जवाब सुनाना चाहता हूँ टाइगर ने क्या बोला। यहाँ पे आप दिखाएंगे जरा? हम लोग ने सोशल मीडिया से सुना है कि आपकी कोई गर्लफ्रेंड है। अब फिलहाल तो नहीं, फ्रेंड है, कोशिश करा पटाने पर मुश्किल है मेरी। दादा ये कमाल है क्योंकि मैं टाइगर को क्या अभी 25 साल से जानता हूँ। Since then till now, I think that's the most I've heard Tiger speak in his life. और वो भी बहुत दादा, every time you come, hello sir. That's it. हाँ sir क्यों? Hello sir. कैसे हो टाइगर? Ask me a question. क्या किया सुबह आपने? शूटिंग कैसी रही? दादा कैसे है? बात ही नहीं करता है यार। How has this girl got so much out of him? हाँ हम दादा आपसे एक्सपेक्ट नहीं, आप इसकी स्ट्रेचिंग करवाइए किसी दिन, खोलिए उसको थोड़ा। अच्छा है, छोटा है यार। दादा, वो बोल रहा है वो चिकना, वो शेव करता है मगर इसका वो है ही चिकना। दिमाग भी छोटा है उसका, है वो इज्जत दे रहा है सबको। और अच्छा है कि आजकल के हिंदुस्तान के बच्चे ऐसे करे, सबकी इज्जत करे, बड़े बाबा शरारती हो मगर थोड़ा सा। दादा लेकिन एक बात, आपकी इमेज जो है सबके दिलों में, आप बिल्कुल बिंदास बोलते, सच बोलते हैं। अक्षय पाजी, रितेश और अभिषेक पाजी कल से ना शरीफ बन के बैठे हुए हैं। आप बताइए सच्ची में इन तीनों में से बदमाश कौन है सबसे ज्यादा? पूछ के कौन शरीफ कौन है पूछ। अरे अरे मासूम, अरे ये भी हिल गया। बहुत बहुत इतना मैं बोलता हूँ ना, इन लोग से इतना सीखने को मिला यार। क्या काम है, फ्लूइड है यार, मर्क्यूरी एकदम। मतलब यहाँ हाथ पे रख, यहाँ मालूम ही नहीं पड़ता कहाँ गया। इतना फास्ट काम है तीनों का। बॉस मानता हूँ तुम लोग को, माँ की कसम। अरे क्या है मैगी कह रहे हैं पूरा प्रोग्राम खत्म करना है, चंकी ने उत्थे ही रखने। अरे हाँ सर, वेलकम। ये लड़की है सर, देखिए आपकी कितनी फैन है। किसी के पोस्टर नहीं उठाया, आपके पोस्टर उठा रहे हैं। अरे वाह। इनको तो मैंने पैसे नहीं दिए थे। वाह, पहली तो मेरी एंट्री एकदम एंड में हुई है, लाइक द हीरो ऑफ द फिल्म। Of course. और ये इतना फैन मेल इधर, आई कांट बिलीव इट। वो आदमी ने कौन पकड़ा? मैरी मी चंकी। नहीं वो ये जरा इधर आ भाई, इधर आ भाई साहब, इधर आ, इधर आ। ऊपर रख। आखिरी पास्ता, मैंने क्या बोला, पुराना पास्ता। आ जाओ। क्या हुआ वहां पे, क्या हुआ? ईस्ट और वेस्ट आ रहा बे, आ भी ले वो।
अरे वो नहीं मैरी मी चंकी लिख रहा है, ब्लू शर्ट आइए मैरी मी चंकी लिख रहा है। व्हाट्स ही वो लेके आ वो लेके आ मैं बस एक चीज समझना चाहता हूँ अक्की भैया, ईस्ट और वेस्ट चंकी इज द बेस्ट, बट व्हाट इज ईस्ट और वेस्ट चंकी इज द वेस्ट। इसका क्या मतलब हुआ, आप जरा हमें विस्तार से वो समझाइए। तो ठीक है। ये देख ये क्या है वैसे? और अभी क्या पकड़ा है? For more updates, subscribe to our channel, click the show links and enjoy watching the videos.